इसको आवाज आ रही है? हाँ, कुछ लोग यहाँ से, कुछ लोग मुंडी चटकाते हैं, है ना? कुछ लोग पाँव ऐसे झाड़ते चटकाते हैं तो आवाज आ जाती है। सुनिए ध्यान से, आप ऐसे उँगलियाँ चटकाते हैं तो कट की आवाज आती है, क्योंकि बेटा हमारे शरीर में जहाँ-जहाँ जॉइंट होते हैं, तो जॉइंट जहाँ होते हैं हड्डियों के बीच में, 2 हड्डियाँ जॉइंट की सहायता से जुड़ी हुई होती है। ये हड्डी है, ये हड्डी है, बीच में जॉइंट है, तो ये हिस्सा चटकेगा। ये हड्डी है, ये हड्डी है, बीच में जॉइंट है, तो इस हिस्से का चटकाने से आवाज आएगी। क्यों आती है वो सुनो। मान लो एक हड्डी है ऐसे, ठीक है? ये हड्डी है, ये दूसरी हड्डी है ऐसे बीच में। इन दोनों हड्डियों के बीच में एक कैविटी होती है जिसको साइनोवियल कैविटी कहते हैं। और इस कैविटी में एक फ्लूइड भरा हुआ होता है, एक तरल पदार्थ भरा हुआ होता है जिसको साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं। क्या कहते हैं? साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं, साइनोवियल द्रव कहते हैं। इस द्रव के अंदर यहां पर कार्बन डाइऑक्साइड के बबल्स बन जाते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड के बुलबुले बन जाते हैं इस फ्लूइड के अंदर। 2 हड्डियों के बीच में एक फ्लूइड होता है जिसको साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं, और इस फ्लूइड के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड के बबल बन जाते हैं। तो जब आप ऐसे उंगली चटकाते हो तो इस कार्बन डाइऑक्साइड फटता है, और उससे फटने से ये बबल फटता है कार्बन डाइऑक्साइड का, और उसके फटने से आवाज आती है, उसी को कट आवाज कहते हैं, कट आवाज कहते हैं। इस हिस्से से भी आती है, देखो आप, इस हिस्से से भी आ सकती है, यहां भी जॉइंट है, गर्दन में भी जॉइंट होते हैं, वहां से आ सकती है, घुटने से आवाज आ सकती है कट कट की, है ना? पांव झाड़ने से वहां से कट कट की आवाज आ सकती है। तो शायद आपको पता लग गया होगा कि हम उंगलियां चटकाते हैं तो कट कट की आवाज क्यों आती है।